सोचिए, अगर कोई जहाज समुद्र के बीचों बीच सफर करते हुए अचानक बंद हो जाए तो कैसा नजारा बनेगा। चारों तरफ बस गहरा पानी और जहाज बिल्कुल लाचार। अब यह जहाज कैसे चलेगा? हर बड़े जहाज पर एक मजबूत तकनीकी टीम मौजूद होती है, चीफ इंजीनियर और मरीन इंजीनियर्स, जो ज्यादातर दिक्कतों को तुरंत ठीक कर देते हैं। लेकिन अगर कभी मुख्य इंजन ही फेल हो जाए तो जहाज अपने बैकअप इंजन पर चलना शुरू कर देता है। पर असली परेशानी तब पैदा होती है जब बैकअप इंजन भी काम करना बंद कर दे। ऐसी स्थिति में जहाज वहीं रुककर लहरों के साथ बहने लगता है। ऐसी आपात स्थिति में कप्तान तुरंत एक संकट संदेश भेजता है, जिसे मेडे कॉल कहा जाता है। यह संदेश आसपास के जहाजों और कोस्ट गार्ड तक पहुंच जाता है। फिर कुछ ही देर में कोई टग बोट या रेस्क्यू जहाज पहुंचकर उस शिप को खींचकर सुरक्षित जगह ले जाता है। इस तरह के फैक्ट्स और चाहते हैं तो लाइक और सब्सक्राइब